हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं आपको बताऊंगा कि जो वायरल साउंड आपने देखा होगा, जो इलेक्ट्रॉनिक आवाज़ आता है, फ़नी फ़नी सा जो साउंड आता है, वो आपको कैसे करना है। एक बार मैं साउंड दिखाता हूँ आपको। ये जो फ़नी साउंड है, इलेक्ट्रॉनिक जो आवाज़ आता है, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। सो उसके लिए फ़र्स्ट आपको अपना ओन ऑडियो रिकॉर्ड करना पड़ेगा। सो जैसे आपको अगर खुद का वीडियो बनाना है ऑडियो, तो रिकॉर्ड करेंगे पहले नॉर्मल साउंड। हेलो हेलो सो मैंने रिकॉर्ड कर दिया अभी एक साउंड, एंड मैं बताता हूँ आपको वो फ़नी वॉइस इफ़ेक्ट कैसे डालते हैं। सो यहाँ पे देखो, आप ऑप्शन देख रहे हो ऊपर राइट साइड में, हाय वॉइस इफ़ेक्ट। हेलो हेलो सो इसमें से जो हाय इलेक्ट्रॉनिक है उसको सिलेक्ट करना है। हेलो हेलो हाय रुको, हेलो हेलो ये हाय शेक वाला सिलेक्ट करना है। सॉरी, इलेक्ट्रॉनिक हेलो नहीं, हेलो शेक वाला है। हाय ये देखो, ऐसा जो साउंड इफ़ेक्ट होता हेलो है। हेलो हाय हेलो हेलो हाय। सो ये फ़नी साउंड इफ़ेक्ट बहुत लोगों को ये बहुत फ़नी लगता है। गाने में भी अगर इसको पीछे से आप ये साउंड इफ़ेक्ट अप्लाई करोगे तो होता है। सो इसी तरीके से गाइज ये जो साउंड इफ़ेक्ट यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सिंपल था ट्रिक, और बहुत लोगों को पता नहीं होता है कि ये वाला साउंड कैसे करना है, मतलब इफ़ेक्ट यूज़ करना है। सो आप शेयर करो गाइज वीडियो, इन्फॉर्मेटिव लगा, अच्छा लगा, मतलब इन्फॉर्मेशन मैंने दे दिया फटाफट, ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं करता मैं। और सब्सक्राइब करो, ऐसे ही मैं वीडियोज़ लाता रहूँगा, क्विक टिप्स आपको देता रहूँगा टिकटॉक के। थैंक यू गाइज, बाय बाय।